यह कहानी है एक घमंडी मोर की, जो हमेशा अपनी खूबसूरती पर इतराता रहता था। वह जंगल के बाकी जानवरों का मजाक बनाया करता था, लेकिन वक्त की मार एक दिन उस पर भी पड़ी। जो मोर पूरे जंगल में अपनी खूबसूरती के किस्से सुनाया करता था, वही मोर अब अपनी खूबसूरती को कोस रहा था। आखिर मोर के साथ ऐसा क्या हुआ जो उसकी अपनी सुंदरता अभिशाप लगने लगी? यह जानने के लिए सुनिए घमंडी मोर की कहानी। चंपक वन में बहुत सारे पशु पक्षी मिलजुल कर रहा करते थे। सभी एक दूसरे की मदद करते और शाम को एक साथ बैठकर हंसी ठिठोलियाँ करते। इसी जंगल में एक मोर भी रहता था, जो बेहद ही खूबसूरत था। उसके रंग बिरंगे पंख और उसकी नीली सुराहीदार गर्दन किसी का भी मन मोह लेती थी। जंगल में हर कोई जानवर मोर की सुंदरता की तारीफ करता, जिससे धीरे धीरे मोर को अपनी सुंदरता पर घमंड होने लगा। वह अपने आप को जंगल का सबसे खूबसूरत पक्षी बताता और दूसरे जानवरों का मजाक बनाता। एक दिन जंगल में एक महफिल सजी, जहाँ सभी जानवर और पक्षी इकट्ठा हुए। मोर भी इस कार्यक्रम में आया, जहाँ उसने एक सुंदर सा डांस परफॉर्मेंस दिया। यह देखकर सभी उसकी तारीफ करने लगे। तभी स्टेज पर कोयल ने एक गाना सुनाया। कोयल की आवाज़ सुनकर सभी जानवर मंत्रमुग्ध हो गए। तभी मोर बोला, तुम्हारी आवाज़ तो ठीक है, बहुत मीठी है कोयल बहन, पर तुम्हारा रंग बहुत ही काला है। अगर तुम चुपचाप किसी डाल पर बैठी रहो तो कोई बता ही नहीं सकता कि तुम कोयल हो या कौवा। मुझे देखो, मैं तुम सबसे कितना अलग और सुंदर हूँ। मेरी आवाज़ में भी एक कशिश है। मोर की यह बात सुनकर कोयल और कौवे दोनों उदास हो गए। यह देखकर बंदर बोला, अपनी सुंदरता पर इतना भी घमंड करना ठीक नहीं। तभी मोर बोला, देखो यह बात कौन बोल रहा है, जिसमें सुंदरता का स भी नहीं है। पूरा दिन बस पेड़ों पर उछल कूद करते रहते हो। तुम मुझे ज्ञान न दे ही तो अच्छा है। मोर की बातें सुनकर बंदर को गुस्सा आ गया। वह उसे जवाब देने ही वाला था कि बारिश शुरू हो गई। सभी जानवर अब बारिश से बचने के लिए पेड़ की छाया ढूंढने लगे। तभी मोर बारिश में पंख फैलाकर नाचने लगा और बोला, बारिश में मेरा रंग और भी खिलकर सामने आता है। देखो, इतनी बारिश में भी मैं कितना सुंदर लग रहा हूँ। यह देखकर सभी जानवर आपस में बातें करने लगे। यह कभी नहीं सुधरेगा, हमेशा बस अपनी सुंदरता के झंडे गाड़, इसे और कोई काम है ही नहीं। मोर बारिश में नाचता रहा। तभी उसे एक शिकारी ने देख लिया। मोर को देखकर उसने मन ही मन सोचा, कितने सुंदर पंख, आज तो इसी का शिकार करूँगा। इसके सुंदर पंख देखकर मेरी पत्नी बहुत खुश हो जाएंगी। यह सोचकर उसने मोर पर निशाना साधा, लेकिन बंदर ने पहले ही शिकारी को देख लिया था। ऐसे में जैसे ही वह बंदूक चलाने वाला था, बंदर ने उस पर हमला कर दिया और शिकारी का निशाना चूक गया। शिकारी को देखकर ढेर सारे कौवे वहां आ गए और काव काव करने लगे। कौवों की काव काव से शिकारी चिड़चिड़ा हो गया और वहां से चला गया। थोड़ी ही देर में मोर वहां आया और बंदर को धन्यवाद करने लगा। मोर बोला, मेरी जान बचाने के लिए धन्यवाद। अगर आज तुम नहीं होते तो मेरी जान चली जाती। मोर ने बाकी सभी जानवरों से भी माफ़ी मांगी और बोला, आज मेरी सुंदरता ही मेरी जान की दुश्मन बन गई। आज मुझे समझ आ गया है कि तन की सुंदरता सब कुछ नहीं होती। आप सभी मन से सुंदर है और आपसे मैं किसी को परेशान नहीं करूँगा। इस कहानी से हमें सीख मिलती है, कभी भी अपनी सुंदरता पर घमंड नहीं करना चाहिए।